वेलकम टू एस ऑफ गन इंडिया। आज हम लेके आए दो CO2 पिस्टल। ये है फुल मेटल बॉडी। एक है कोल्ड गवर्नमेंट CQBB CO2BB पिस्टल, एक है बरेटा 84FS CO2BB पिस्टल। ये दोनों 0.177 कैलिबर के लिए और इसके लिए आप लोग की लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसकी मैगजीन कैपेसिटी की बात करें तो दोनों 17 राउंड्स की है, अन्य दोनों ब्लो बैक एक्शन में आप यूज कर सकते हैं। इसमें हम 12 ग्राम का CO2 सिलेंडर यूज करते हैं। इसे ऑर्डर करने के लिए आप हमारे वेबसाइट www.aceofgunindia.com पर विजिट करें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। क्रेडिट कार्ड पे EMI ऑप्शंस अवेलेबल है। थैंक यू। ये दोनों CO2 पिस्टल्स में से आपको कौन सी ज्यादा बेहतर लगे, ये आप हमें कमेंट में जरूर बताइए। थैंक यू।